फैक्ट नंबर 1, जब कोई व्यक्ति खराटे मार रहा हो तो वह उस समय सपने नहीं देख सकता। फैक्ट नंबर 2, अगर कोई इंसान आपको कहता है कि उसे सपने नहीं आते तो इसका मतलब वह अपने सपने भूल चुका है। फैक्ट नंबर 3, एक औसतन मनुष्य रात में 4 सपने और एक साल में 1460 सपने देखता है। फैक्ट नंबर 4, आपको कभी भी यह याद नहीं रहेगा कि आपका सपना कहां से शुरू हुआ था। फैक्ट नंबर 5, आप जागने के बाद अपने आधे सपने और 10 मिनट बाद 90% सपने भूल जाते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे YouTube चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें।